आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल विनोद की रस्मों में। नमस्कार। तो आज हम आपको लिए चलते हैं चिड़ियाघर के तीसरे ब्लॉग में। तो आज आपको हम सैर कराएंगे चिड़ियाघर की। तो देखिए सामने बारादरी है जो चिड़ियाघर के बीचों बीच में स्थित है। ये बारादरी और बहुत ही सुंदर बना हुआ है और इसके चारों तरफ फव्वारे और फूलों की क्यारियाँ बनी हुई हैं और बहुत ही बढ़िया लगता है ये बारादरी का दृश्य। और इस समय फव्वारे भी चल रहे हैं। और इस बारादरी के चारों तरफ काफी अच्छी हरियाली है जो बारादरी की शोभा और बढ़ा देती है। तो लीजिए हम बारादरी के अंदर आ चुके हैं और ये बारादरी अंदर से बहुत ही खूबसूरत बना हुआ है। और हमारे लखनऊ में इसकी एक फिल्म उमराव जान थी जिसमें रेखा ने यहीं पे एक इन आँखों की मस्ती के मशहूर गाने की शूट किया था और बहुत ही फेमस गाना था। और बहुत ही सुंदर बना हुआ है ये चारों तरफ से सफेद बारादरी है। और वहीं पास में ये एक तोप रखी हुई है। तो लीजिए अब हम आपको आगे लिए चलते हैं। और चिड़ियाघर में एक ये हवाई जहाज भी रखा हुआ है और जिसका नाम राजहंस है, जिसे कभी जवाहरलाल नेहरू इसकी सवारी करते थे। और सन 1982 में इसको चिड़ियाघर को गिफ्ट कर दिया गया था। तब से ये यहीं पे रख दिया गया है और दर्शक इसको देख के बड़े खुश होते हैं। और उसी की तरफ दूसरी तरफ ये पुरानी मूर्तियों का संग्रह है। ये जो ब्रिटिश काल से संबंधित जो महारानी होती थी और राजा होते थे उनकी यहाँ स्टैचू बने हुए हैं। और यहाँ भी दर्शक काफी देखने आते हैं इनको। और अब हम आगे की ओर जा रहे हैं जहाँ पे आपको बाघ दिखाई देंगे। और देखिए सामने और चिड़ियाघर में देखिए इलेक्ट्रिक व्हीकल भी रहे जो आपको सैर कराने के लिए मिलेंगे, जिससे आप पूरा चिड़ियाघर घूम सकते हैं। और देखिए सामने बाघ का झुंड बैठा हुआ है। कभी यहाँ पे काफी बाघ हुआ करते थे। और देखिए सामने जानवर के स्टैचू भी बने हुए हैं जिनको बाड़े के अंदर रखा गया है और देखने में बिल्कुल ये सजीव लग रहे हैं, जैसे लग रहा है अभी फौरन। और दूसरी तरफ भी और भी जानवरों के बाड़े हैं। इस बाड़े में तेंदुए को
रखा गया है। और देखिए सामने टहलते हुए और उस टहलते हुए सियार को देखिए जो चारों तरफ राउंड कर रहा है। और दूसरी तरफ ये सफेद शेर का बाड़ा है। और ये शेर सफेद रंग के होते हैं। और इस तरह के यहाँ पे 2 से 3 शेर हैं यहाँ पे। और ये सामने देखिए बाल ट्रेन, यानी बच्चों की टॉय ट्रेन, जिसमें बड़े छोटे सभी इसका आनंद ले रहे हैं, जो पूरे चिड़ियाघर की सैर कराएगी। और देखने में बहुत ही खूबसूरत है ये ट्रेन। और हम भी दूसरी तरफ पक्षियों की तरफ आ गए हैं। और ये काफी बड़ा पाउंड बना हुआ है ये तालाब, और जिसमें बहुत सारे पक्षी हैं जो यहाँ अपने भारत के ना कि बाहर के भी पक्षी हैं इसमें। और दूसरी तरफ ये घड़ियाल का बाड़ा बना हुआ है जो पानी से बाहर निकलकर धूप सेक रहा है। और उसी चिड़ियाघर में बच्चों के लिए काफी झूले लगे हुए हैं और तरह तरह के काफी झूले हैं, और इसको बच्चे और बड़े सभी आनंद ले रहे हैं। बच्चों को झूले पार्क में आके बहुत ही अच्छा लगता है, क्योंकि बच्चों को झूलना बहुत ही पसंद है। और यहाँ पे काफ़ी तरह तरह के झूले लगे हुए हैं।
तो देखिए यहाँ बच्चे झूला झूले बहुत ही खुश हो रहे हैं। यहाँ पे छोटे बड़े देखिए सभी झूला झूल रहे हैं। तो देखिए आपको हम दिखा रहे हैं चंदपुरी रेलवे स्टेशन। ये बच्चों का जहाँ पे बाल ट्रेन यानी टॉय ट्रेन रखी हुई है और यहीं से ट्रेन चलाई जाती है। और सामने ही टिकट घर है जहाँ से टिकट लेके बच्चे इसमें सवारी करते हैं। तो आपको हमारा ये ब्लॉग कैसा लगा चिड़ियाघर का? अगर अच्छा लगा तो आप इसे लाइक करें, कमेंट्स करें और हमारे चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो फिर मिलते हैं। धन्यवाद।